हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। कैसे हो आप लोग। आए हो जो आप लोग अच्छे होंगे गाइस। मस्त स्वस्थ रहो आप लोग, खुश रहो। तो मैं यही बता रही हूँ कि मैं आज बेसन की गट्टे की सब्ज़ी बनाई हूँ। बेसन की गट्टे की सब्ज़ी बना लीजिए। हमारा बेसन की गट्टे की सब्ज़ी बन गया है। ये देखिए गैस, ये हमें बहुत अच्छा लगता है बेसन की सब्ज़ी। इसको बेसन को उबाल के बनाया जाता है। तो कैसा लगा आप लोग को गैस ये बेसन की गट्टे की सब्ज़ी। खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। सब्ज़ी अच्छा लगा हो तो लाइक